क्या हाल है। इसको तो जानते ही होगे, ये है मुस्कान कारिया। इसकी बातें मुझे बेहद अश्लील लगती हैं। पता नहीं क्यों इसको इतनी अश्लीलता करने का शौक है। अब इसकी बातें कुछ आप भी जान लो। If you're craving Gulab Jamun, this one is for you. Today, I was on a mission to find the weirdest thing that I could at wellness. And this is what I found. Gulab Jamun Icecream. Yes, you heard it right. गुलाब जामुन आइसक्रीम है? ये क्या है? और ये बनाया किसने? और बना लिया तो बेंचोद बेच क्यों रहा है? इससे अच्छा जहर बना लेता भाई, बहुत फायदा है। डिप्रेशन की वैसे भी आजकल दवाइयाँ काम नहीं कर रही। Little. You can see few Gulab Jamun ke pieces. Let's dig into it. It's too good. Taste is really rich. आइसक्रीम दिखा तो ऐसे रही है जैसे गुरुजी का 1.5 CR का आईफोन। भाई मेरे को नहीं जानना कि तुमको लड़की पटानी है या आइसक्रीम खानी है, मेरे को चाहिए सब्सक्राइबर्स। हाँ, मेरे को बस सब्सक्राइबर्स दे दो और तुमको फिर जो मन करे करो जाके। बस 10 लाइक हो तो 10 लाइक भी करा देना और सब्सक्राइब करके जाना बस।